So very good morning to all dear students and respected professors present for this 12th day lecture series program. I, on the behalf of Department of Botany, Sant Gadge Baba Amravati University, welcome you all for this program. Today we have with us our organizing committee members, Dr. J. Kiran Tidke sir, Dr. Varshana Athar ma'am, Dr. Prashant Gawande sir, and today's resource person, Mr. Abdul Hadi. Mr. Abdul is an alumni of our department. He completed his MSc from 2015 and he qualified NET GRF, JK SET, and presently pursuing PhD from Kashmir University. Now I request today's coordinator for introduction of guest, Mr. Chaitanya Ghadge. Okay, sir. First of all, good morning, everyone. Today, we all are gathered here for the lecture series. Hello, sir, I'm audible? Yes. Today, we all are gathered here for the lecture series on NETSET Life Science organized by Organizing Committee, Department of Botany, Sant Gadge Baba, Amravati University. Today, we have Mr. Abdul Hadi, sir, with us. I welcome you on behalf of everyone present here, sir. Today, sir is going to deliver us a lecture on topic regulation of glycolysis. Sir has done his Master of Science from Department of Botany, Sant Gadge Baba, Amravati University. Also B.Ed. from University of Kashmir in 2016-19 and Integrated Doctor of Philosophy in Botany from 2019 to continue. Sir has qualified Jammu and Kashmir SET in March 2018 and joined CSIR UGC NET in June 2018. Sir also has 1.5 year of as a research experience as a JRF in Department of Biotechnology, Project Government of India, and 1 year teaching experience as a contractual lecturer in Government Higher Secondary School, Panikkar. Sir also attained various national and international seminars, webinars, etc. And also, sir is the member of NESA, which means National Environmental Science Academy. So without taking much time, I request you, sir, to start the lecture. Thank you. Thank you very much, Chaitanya. First of all, respected Dr. J. Tidke sir, Professor and Head Department of Botany, Sant Gadge Baba, Amravati University, Amravati. Dr. V.N. Nathar ma'am, Associate Professor. Dr. Prashant Gawande sir, Assistant Professor, Department of Botany, Sant Gadge Baba, Amravati University, Amravati. Shri Kasi More sir, Assistant Professor, Department of Botany, Sant Gadge Baba, Amravati University, Amravati. Student participants, a very good morning to all of you. First of all, I express my deep sense of gratitude to thank the organizing committee of NETSET lecture series for giving me such an opportunity to interact with the student on this wonderful session. It's a profound pleasure for me to deliver a lecture in this session. Today, I feel very proud that I was an alumni of this university. This is not a webinar or conference. So the sole aim of this session is to enlighten the student and provide exposures for various competitive examinations. I appreciate the organizing committee of NETSET lecture series, particularly More sir, and head of the department and other versatile professor of the department for taking such an initiative which boosts and enlightens and gives immense exposure for the students in cracking various competitive examinations. So here I prefer to choose a mixed language so that each and every student clearly understand the concepts. So not taking much of time, I'm going to deliver the presentation. Sir, am I audible? Yes. Okay, thanks.
तो सबसे पहले मैं आप लोगों को कुछ अपनी व्यू शेयर करना चाहता हूँ, यानी CSIR UGC कम्बाइंड नेट के एग्जाम को किस तरह से आप क्रैक कर सकते हैं। तो ये एग्जाम ऑल इंडिया लेवल का सबसे इजीएस्ट एग्जाम भी माना जाता है और सबसे टफ एग्जाम भी माना जाता है। क्योंकि इजीएस्ट इसलिए क्योंकि इस एग्जाम में स्टूडेंट्स को बहुत चॉइस आते हैं, लेकिन और इसमें जो पेपर सेटिंग होते हैं, जो पेपर का ट्रेंड होते हैं, वो बाकी अदर कम्पिटेटिव एग्जाम से थोड़ा सा डिफरेंट आते हैं। क्योंकि CSIR में जो एग्जाम पेपर फ्रेम किया जाता है, जो ट्रेंड है, वो बाकी दूसरे किसी जैसे कि गेट में, IISc में या रेस्पेक्टिव स्टेट की जो सेट एग्जामिनेशन है, उनमें ऐसा नहीं होता। क्योंकि उनमें जो क्वेश्चन होते हैं, मोस्टली क्वेश्चन जो वो फैक्चुअल होते हैं, मगर CSIR में जो क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं, वो कुछ एनालिसिस के बेसिस पर फ्रेम किया जाते हैं, कुछ एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे फ्रेम किया जाते हैं, और कुछ एनालिसिस के बेसिस पे फ्रेम किया जाता है। इसलिए आप लोगों को मैं अपने इस छोटे से लेक्चर में साथ साथ ये भी बताना चाहता हूँ कि आप लोगों को किस अंदाज से पढ़ाई करनी है। पढ़ाई हर कोई करते हैं, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ बुक्स पढ़ते हैं, प्रीवियस पेपर्स को कंसिडर नहीं करते हैं, पेपर्स की ट्रेंड्स को नहीं देखते हैं, इसलिए वो इतना पढ़ने के बावजूद भी इस एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाते हैं। तो इसका मेन रीजन क्या रहते हैं, आपको हर प्रीवियस क्वेश्चंस को भी अच्छे से देखना है, पेपर पर पैटर्न किस अंदाज से आए हैं वो भी देखना है, आपने कोई पर्टिकुलर टॉपिक अगर सिलेक्ट किया है, पढ़ा है, तो उस टॉपिक में से क्वेश्चन को किस तरह से निकाले हैं, किस तरह से क्वेश्चन बनाए जाते हैं। तो इन चीजों पे जब आप फोकस करोगे, आप बड़ी आसानी से इस कंपिटेटिव एग्जाम्स को क्रैक कर सकते हैं इन टॉप रैंक्स में। तो ये था कुछ इंट्रोडक्शंस इस CSIR नेट की एग्जाम्स के बारे में। तो सबसे पहले आज मैं अपना टॉपिक स्टार्ट करने चाह रहा हूँ। तो मेरा टॉपिक है आज का लेक्चर, रेगुलेशन ऑफ ग्लाइकोलिसिस। तो ये ग्लाइकोलिसिस का जो प्रोसेस है, ये वेरियस ब्रांचेस का एक अहम इम्पोर्टेंट सिलेबस माना जाता है। बायोकेमिस्ट्री का भी एक पोर्शन है, जूलॉजी का भी, बॉटनी का भी, माइक्रोबायोलॉजी का भी, बायोटेक्नोलॉजी का भी, यानी ये एक ऐसा यूनिट है जो हर एक सब्जेक्ट के साथ इसकी कनेक्शन रहती है, लिंक रहे। तो सबसे पहले इस ग्लाइकोलिसिस को समझने के लिए हमें थोड़ी सी मैं बैक यानी प्री कंसेप्ट देना चाहता हूँ, बेसिक कंसेप्ट की तरफ फोकस करना चाहता हूँ। तो हम सिंपल एग्जाम्पल लेते हैं रेस्पिरेशन का, यानी रेस्पिरेशन एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं, जिनको हम सेलुलर रेस्पिरेशन कहा जाता है, यानी इसी रेस्पिरेशन को अगर हम सेल लेवल पे देखा जाए तो रेस्पिरेशन क्या है, एक ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट का, ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट आपका कोई भी हो सकता है, यानी ये कार्बोहाइड्रेट भी हो सकते हैं, फैट्स भी हो सकते हैं, प्रोटीन्स भी हो सकते हैं, ऑर्गेनिक एसिड भी हो सकते हैं। मान लीजिए हम खाना खाते हैं, तो हमारे खाना तीन टाइप्स के होते हैं, या तो ये एनर्जी गिविंग फूड होगा जिसे हम कहते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, पर्टिकुलरली हमें सीरियल क्रॉप्स वगैरह से मिलते हैं, दूसरा फैट्स, तीसरा प्रोटीन्स। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स पे थोड़ा सा फोकस करूंगा, क्योंकि अगर ग्लाइकोलिसिस को समझना है तो हमें थोड़ा सा कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में पढ़ना। तो जब हम सॉलिड फूड खाते हैं, तो ये सॉलिड फूड जो ही हमारे ओरल कैविटी या बकल कैविटी में पहुंचते हैं, तो हमारे बकल कैविटी में तीन डक्ट्स होते हैं जो 3 pairs ऑफ सिलेवरी ग्लैंड से एंजाइम्स लेके आते हैं। उस एंजाइम का नाम क्या है, सिलेवरी एमाइलेज एंजाइम। तो इस सिलेवरी एमाइलेज एंजाइम की एक्शन में 30% जो है स्टारच जो है उसकी डाइजेशन हो जाती है, फिर इसके बाद पेरिस्टोलिक मूवमेंट्स के थ्रू वो खाना हमारे स्टोमक में पहुंच जाते हैं। तो स्टोमक में वहां पे HCl है, तो ऑब्वियसली जो सिलेवरी एमाइलेज है एक स्पेसिफिक pH पे ये काम करते हैं, यानी 36.8 pH पे। तो स्टोमक में एसिड की वजह से वो pH काम नहीं करते हैं, और इस एसिड का भी एक खास पर्टिकुलर रोल है हमारी बॉडी में। इस एसिड क्या है, एक तो हमारी बॉडी के ये एक एंटीबायोटिक का काम करते हैं, क्योंकि ये पैथोजेंस को किल करने के लिए भी बनाए हैं, और उस पर्टिकुलर एसिड में एक खास किस्म का जो पेप्सिन एंजाइम होते हैं उसकी एक्टिवेशन होती है। अब मैं सिर्फ यहां से सिर्फ ग्लूकोज के बारे में फोकस कर रहा हूं, तो मैं इसमें डिटेल नहीं जाऊंगा।
तो उसके बाद जो कार्बोहाइड्रेट का रिमेनिंग पोर्शन है वो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचे थे. स्मॉल इंटेस्टाइन इज द साइट ऑफ कंप्लीट डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड. तो स्मॉल इंटेस्टाइन में तीन ग्लैंड्स के डक्ट्स होते हैं. एक तो पेंक्रियास से जो भी एंजाइम्स आते हैं, खासकर पर्टिकुलरली पेंक्रियाटिक एमाइनोपेप्टिडेज, पेंक्रियाटिक लिपेज, पेंक्रियाटिक एमाइलेज, और जो स्मॉल इंटेस्टाइन में भी जो एंजाइम्स होते हैं, इनकी एक्शन से अब जो फूड है कॉम्प्लेक्स फूड वो सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं. यानी प्रोटीन से अमाइनो एसिड्स बनते हैं, कार्बोहाइड्रेट से ग्लूकोज बनते हैं, फैट से फैटी एसिड्स बनते हैं. फिर जो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में मिलियंस वन मिलियंस की तादाद में माइक्रोविला है जो किसके साथ अटैच है, ब्लड वेसल्स के साथ. तो वो खाना वेरियस मैकेनिज्म के थ्रू डायरेक्ट ब्लड में पहुंच जाते हैं. जब ये ब्लड में पहुंच जाते हैं, ब्लड इसको बॉडी के हर एक एक सेल तक पहुंचा देते हैं. अब यहां से हमारा प्रोसेस शुरू होंगे ग्लाइकोलिसिस का. तो ग्लाइकोलिसिस यानी रेस्पिरेशन क्या है, ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट का ऑक्सीडेशन होना, पर्टिकुलरली कार्बोहाइड्रेट्स का, फैट्स का, प्रोटीन्स का. कार्बोहाइड्रेट्स आर द मोस्टली यूज्ड रेस्पिरेटरी सब्सटेंस. तो रेस्पिरेटरी सब्सटेंस में सबसे ज्यादा जो इस्तेमाल हुए हैं वो क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स है. तो सेलुलर रेस्पिरेशन में जो रेस्पिरेटरी सब्सटेंस है, चाहे कार्बोहाइड्रेट्स हो प्रोटीन्स हो, यानी हम यहाँ ग्लूकोज की बात करें, इसकी दो स्टेज में होते हैं. या तो ये कंप्लीट ऑक्सीडेशन होते हैं या पार्शियल ऑक्सीडेशन होते हैं. जब कंप्लीट ऑक्सीडेशन होगा वन मोल ऑफ ग्लूकोज, पर्टिकुलरली वन मोल ऑफ ग्लूकोज में 180 ग्राम्स होते हैं. तो जब एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल का कंप्लीट ऑक्सीडेशन होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में, तो ये हमें क्या देते हैं, ये हमें देते हैं 2870 किलो जूल्स एनर्जी. अगर हम इसको किलो कैलोरीज के हिसाब से देखा जाए तो 683 किलो कैलोरीज एनर्जी. मोरे सर आवाज होता है? हाँ आवाज है. तो तुम्हारी इतने का आवाज सर, एम आई ऑडिबल? तुम्हारा आ रहा है, तुम्हारा आ रहा है. ओके सर, तुमसे जो जॉइन विद इंटरनेट करा सर थे. केला है तरीबन आवाज. तुमचा सेटिंग मध्ये तुम्ही जे तुमचा येता आवाज, तुमचा आवाज येत आहे, तुमचा पण आवाज येतो मला. हो ना, आता येत असेल, आता येईल तुम्हाला. हाडीचा नाही येत आहे. हा येईल ना, त्यांचा पण येईल. आता बोल बोल ओके सर. वन मोल ऑफ ग्लूकोज की जब ब्रेक डाउन हो जाते हैं कंप्लीट ऑक्सीडेशन, तो ये हमें इतनी एनर्जी देते हैं. तो उस एनर्जी से 30 या 32 एटीपी बनते हैं, प्लस कुछ हीट जो है वो रिलीज होते हैं. क्योंकि यहाँ जो हीट रिलीज होते हैं इसके पीछे एक लॉ है, थर्मोडायनामिक लॉ. एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन इज नॉट 100% इफिशियंट. मोस्ट ऑफ द एनर्जी आर लॉस्ट इन द फॉर्म ऑफ एंट्रोपी. Now respiration. Respiration occurs in two steps. One is oxygen dependent and oxygen independent. तो respiration जो oxygen पे depend रहते हैं complete oxidation के लिए, उस तरह के respirations को हम कहते हैं aerobic respiration. तो यहाँ पे और oxygen independent respiration जो है वो दो types में further divide की है, anaerobic respiration and fermentation. तो यहां से बहुत सारे क्वेश्चंस भी बनते हैं नेट सेट्स का. अब एरोबिक रेस्पिरेशंस कौन से ऑर्गेनिजम्स में होते हैं? एरोबिक रेस्पिरेशंस होते हैं ये प्रोकैरियोट्स में भी होते हैं और यूकैरियोट्स में भी होते हैं. लेकिन एनारोबिक रेस्पिरेशन ये सिर्फ प्रोकैरियोट्स में होंगे, कोई यूकैरियोट्स में इस तरह की रेस्पिरेशंस नहीं होते. फर्मेंटेशंस ये भी सिर्फ प्रोकैरियोट्स दिखाते हैं, कोई यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में वो कैपेबिलिटी नहीं है जो फर्मेंटेशन दिखा. अब दूसरा एरोबिक रेस्पिरेशन में फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ऑक्सीजन है. फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर इज ऑक्सीजन. एनारोबिक रेस्पिरेशन में फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर या तो नाइट्रेट हो सकता है, या नाइट्राइड होगा, या फ्यूमिरेट होंगी. फर्मेंटेशन में फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड हो सकते हैं, चाहे वो लैक्टिक एसिड हो, ब्यूटेरिक एसिड हो. अब एरोबिक रेस्पिरेशन में भी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, एनएरोबिक रेस्पिरेशन में भी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, फर्मेंटेशन में भी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम ऑपरेट होते हैं.
अब एरोबिक रेस्पिरेशन में सबस्ट्रेट एटीपी बनते हैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन से भी और ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन से। सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन क्या होते हैं, यानी जब डायरेक्ट सबस्ट्रेट से एटीपी जनरेट होते हैं उसे हम कहते हैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। अब एनारोबिक रेस्पिरेशन में भी एटीपी सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन से भी बनते हैं और ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन से, लेकिन फर्मेंटेशन में सिर्फ सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन से एटीपी जनरेट होंगे, कोई ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन से एटीपी जनरेट नहीं होते। नाउ एरोबिक रेस्पिरेशंस। अब आप लोगों को जब एरोबिक रेस्पिरेशंस को अगर पढ़ने हैं तो आप लोग माइटोकॉन्ड्रिया की स्ट्रक्चर को आपको समझना होगा, क्योंकि कभी कभार एक टॉपिक को पढ़ने के लिए आप उस टॉपिक से रिलेटेड कोई स्ट्रक्चर हो उनको लिंक करके अगर पढ़ें तो आप उस टॉपिक को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। तो एरोबिक रेस्पिरेशन पर्टिकुलरली कहाँ होते हैं, इट इज द मोसाइटिस माइटोकॉन्ड्रिया। एरोबिक रेस्पिरेशन जो है मोस्टली होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में। तो एरोबिक रेस्पिरेशन में 30 से 32 एटीपी मॉलिक्यूल जनरेट होते हैं, और एरोबिक रेस्पिरेशन जो है वो 3 स्टेप्स में कंप्लीट होते हैं। एक तो ग्लाइकोलाइसिस उसमें इन्वॉल्वमेंट है, दूसरा टीसीए साइकिल जिसको हम कहते हैं ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, और इसको क्रब्स साइकिल भी कहा जाता है क्योंकि इस due to network issue is disconnected. मोरे सर ते नेटवर्क इशू मुळे डिस्कनेक्ट झाले ते। ओके ओके जॉईन करतायत, तुम्हाला येतो का आवाज? हो येतो ना, येतो ना आवाज। ओके डिस्कनेक्ट झाले ते।
मोरे सर हाँ हाँ सर मैं एबल टू शेयर द स्क्रीन सर ओके ओके सर देयर इज लॉट ऑफ नेटवर्क इश्यू सर क्या करेंगे मींस नाउ वी कैन शेयर ओके थैंक यू सर सर इज इट विजिबल यस यस ओके थैंक यू सर तो हम यहाँ पे पढ़ रहे थे यानी ये साइड जो टेबल है यहाँ पे तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन सी प्रोसेस जो है कौन कहाँ पे ऑपरेट हो रहे हैं ये जानना बहुत जरूरी है यूकेरियोट्स में ग्लाइकोलाइसिस जो है वो ऑपरेट होते हैं साइटोसोल में साइट्रिक एसिड साइकिल जिसको हम क्रेब्स साइकिल कहते हैं ये भी ऑपरेट होते हैं माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन यानी ये ऑपरेट होते हैं इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में अब इन केस ऑफ प्रोकैरियोट ग्लाइकोलाइसिस ऑपरेट इन द साइटोसोल साइट्रिक एसिड आल्सो ऑपरेट इन द साइटोसोल ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन ऑपरेट इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन नाउ ग्लाइकोलाइसिस ग्लाइकोलाइसिस में यहाँ पे दो पाथवे ऑपरेट होते हैं एक तो मेटाबॉलिक पाथवे यहाँ पे ग्लाइकोलाइसिस को समझने के लिए इन दो पाथवेज को भी समझना बहुत जरूरी है मेटाबॉलिक पाथवे तो हर लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडीज में दोनों पाथवे होते हैं मेटाबॉलिक पाथवे यानी जिसमें एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म एनाबॉलिज्म हो गया फॉर्मेशन या सिंथेसिस कैटाबॉलिज्म होते हैं ब्रेकडाउन और लाइसिस तो एनाबॉलिज्म जैसे कि अगर हम एक एग्जांपल ले लेंगे एनाबॉलिज्म का तो मिसाल के तौर पर अगर आप एक बिल्डिंग बना रहे हो तो इस बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन के लिए आप लोगों को ब्रिक्स चाहिए आयरन चाहिए सीमेंट चाहिए विंडोज चाहिए डोर्स चाहिए तो जब आप इन चीजों को मिलाकर एक बिल्डिंग बनाएंगे तो आप उस प्रोसेस को हम कहते हैं एनाबॉलिज्म तो हमारे बॉडी में एनाबॉलिज्म का मैं एक एग्जांपल देता हूं जैसे कि इन छोटे छोटे ग्लूकोज को प्रोटीन से फिर से प्रोटीन्स बनना या स्टार्च बनना यह हो गया एनाबॉलिज्म जैसे कि प्लांट्स में फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड वाटर को लेकर ग्लूकोज बनाना ये प्रोसेस हो गया एनाबॉलिज्म अब कैटाबॉलिज्म इसके बरक्स हैं इसके अपोजिट कैटाबॉलिज्म में एक कम्प्लेक्स सब्सटेंस को छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड करने को हम कहते हैं कैटाबॉलिज्म तो ग्लाइकोलाइसिस जो है वो एक कैटाबॉलिक प्रोसेस है जिसमें ग्लूकोज मॉलिक्यूल जो 6 कार्बन के हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं 2 मॉलिक्यूल ऑफ पाइरूवेट यानी पाइरूवेट 3 कार्बन के 2 मॉलिक्यूल्स में ये डिवाइड हो जाते हैं तो ग्लाइकोलाइसिस को हम नॉर्मली कहते हैं एम्बेडन मायर हुप पारेनस पाथवे क्योंकि इस ग्लाइकोलाइसिस की पाथवे को इन तीन साइंटिस्ट ने दी थी एम्बेडन मायर हुप और पारेनस ने तो इसलिए इस पाथवे को इनके नाम पे भी रखा है एम्बेडन मायर हुप पारेनस पाथवे भी के नंबर सेकंड क्या होते हैं मेन इंपॉर्टेंट इवेंट ग्लाइकोलाइसिस में 1 मोल ऑफ ग्लूकोज इसकी पार्शियल ऑक्सीडेशन होते हैं नंबर थर्ड ग्लाइकोलाइसिस में 10 स्टेप्स हैं फर्स्ट से लेके 5 स्टेप्स को हम कहते हैं प्रिपरेटरी फेज या एनर्जी इन्वेस्टमेंट फेज भी कहा जाता है क्योंकि पहले 5 स्टेप्स में सेल्स अपनी एटीपी इस्तेमाल करते हैं तो इसलिए इस स्टेप को हम कहते हैं एनर्जी इन्वेस्टमेंट फेज अब 6th-10th फेज जिसको हम कहते हैं पे ऑफ फेज और एनर्जी जनरेशन फेज यहाँ पे एनर्जी गेन होते हैं नाउ द साइट ऑफ ग्लाइकोलाइसिस वी ऑलरेडी डिस्कस इट दैट इन एनिमल सेल ग्लाइकोलाइसिस आल्सो ऑपरेट इन द साइटोसोल सो इन प्लांट सेल ग्लाइकोलाइसिस आल्सो ऑपरेट्स इन द साइटोसोल इन बैक्टीरियल सेल ग्लाइकोलाइसिस आल्सो ऑपरेट्स इन द साइटोसोल सो इन ऑल ऑर्गेनिजम्स Glycolysis operates in the cytosol of all organisms. Now, in glycolysis, there is substrate level phosphorylation. दो जगहों पे substrate level phosphorylation है जो हम आगे जाके next में अच्छी तरह से इनको पढ़ना है. तो step number 7 और step number 10th. Irreversible process. यहाँ पे glycolysis जो है वो irreversible process है तीन steps की वजह से. ऑक्सीडेशन एक ही जगह पे होते हैं कोई कार्बोक्सिलेशन स्टेप नहीं है और ना ऑक्सीजन इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और ये एक यूनिवर्सल पाथवे हैं जो तमाम
एनारोबिकल कंडीशंस में भी ऑपरेट होते हैं और एरोबिक कंडीशंस में भी ऑपरेट होते हैं, और यहाँ पे मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन जो है वो पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। अब हम डिटेल में इस पाथवे को पढ़ेंगे। नंबर फर्स्ट, ग्लूकोस। ग्लूकोस क्या है? सिक्स कार्बन कंपाउंड्स है, यानी ये हैं सिक्स कार्बन कंपाउंड्स। तो इस ग्लूकोस को सबसे पहले कन्वर्ट करते हैं, चेंज करते हैं ग्लूकोस सिक्स फॉस्फेट में। अब यहाँ पे मैं एक बात बताना चाहता हूँ, क्योंकि इस हम लेक्चर में मैंने हर एक टॉपिक के पीछे कुछ क्वेश्चंस रखे हैं, तो इसलिए मैं आज सारे पार्टिसिपेंट से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज बी अटेंटिव, एंड ताकि आपको पता चले कि किस अंदाज से आप लोगों को पढ़ाई करने की और एग्जाम में भी क्वेश्चन किस अंदाज से पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले ग्लूकोस कन्वर्ट हो जाते हैं ग्लूकोस सिक्स फॉस्फेट में, ग्लूकोस सिक्स फॉस्फेट में। इस रिएक्शन को कैटलाइज करने के लिए एक एंजाइम है, जिस एंजाइम का नाम है हेक्सोकाइनेस। तो जब जब आप काइनेस एंजाइम का नाम सुनोगे, तो काइनेस मीन्स विच हैव द पोटेंशियल टू ट्रांसफर द फॉस्फेट ग्रुप। तो फॉस्फोरल डोनर है, यानी जहां एटीपी यानी जहां फॉस्फेट डोनेट करना हो वहां पे काइनेस एंजाइम लगते हैं। तो सबसे पहले ग्लूकोस को कन्वर्ट करते हैं ग्लूकोस सिक्स फॉस्फेट के लिए। तो इस एंजाइम का सबस्टेट क्या है? ग्लूकोस है। एंजाइम का नाम है हेक्सोकाइनेस। इस हेक्सोकाइनेस एंजाइम को इफेक्टिवली काम करने के लिए एक डाइवेलेंट मेटल कैटायन चाहिए, या वो मैग्नीशियम या मैग्नीज टू पॉजिटिव एज ए कोफैक्टर व्हिच एनहांस द एक्टिविटी ऑफ द एंजाइम हेक्सोकाइनेस। तो यहाँ सेल अपना एक एटीपी इन्वेस्ट करते हैं और उससे एक एडीपी बनते हैं, यानी ग्लाइकोलिसिस के फर्स्ट स्टेप में ही वो एक एनर्जी एक एटीपी को इन्वेस्ट कर रहे हैं। यानी इसका मतलब अगर आप कोई बिजनेस स्टार्ट करोगे, सबसे पहले आप रुपये 50,000 या 20,000 से कुछ सामान खरीदोगे, उसके बाद आप उस सामान को बेचने के बाद प्रॉफिट आएंगे। इसी तरह ग्लाइकोलिसिस को शुरू करने के लिए सेल अपना एक एटीपी इन्वेस्ट कर रहे हैं, खर्च कर रहे हैं, और ग्लूकोस की कौन सी पोजीशन पे इसको अटैच कर रहे हैं? सिक्स्थ फॉस्फेट पे। तो यहाँ पे देखिए, ये है कार्बन नंबर वन, कार्बन नंबर सेकंड, कार्बन नंबर थर्ड, कार्बन नंबर फोर, कार्बन नंबर फाइव, एंड दिस इज कार्बन नंबर सिक्स। सो द फॉस्फेट विच डोनेटेड बाई एटीपी आर अटैच इट ऑन द सिक्स्थ कार्बन। तो इसलिए ग्लूकोस क्या बना? ग्लूकोस सिक्स फॉस्फेट बने। अब यहाँ पे मैं एक आप लोगों को एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहता हूँ। हम एक पेशेंट्स को ग्लूकोस सिक्स फॉस्फेट के बजाय ग्लूकोस क्यों देते हैं? इन बिटवीन द लेक्चर सेशन व्हेन आई आस्क क्वेश्चन, प्लीज यू शुड अनम्यूट योर माइक and try to give the answer of the respective questions. तो यहाँ पे एक क्वेश्चन अराइज होते हैं कि हम इल पेशेंट्स को ग्लूकोस क्यों देते हैं ग्लूकोस सिक्स फॉस्फेट के बजाय? Because glucose six phosphate can't transfer from the glute transport. It also acts as a primary substrate. Glucose six phosphate, the negative charge of the phosphate makes the glucose six phosphate impermeable. Glucose जो है वो permeable, direct plasma membrane से pass हो सकते हैं। Glucose six phosphate का जो negative charge की वजह से वो impermeable होते हैं, वो cell के अंदर जो है वो trap रहते हैं। इसलिए जो ही glucose cell के अंदर पहुंचते हैं, उसके sixth positions पे जो है carbon को attach करते हैं, ताकि वो cell से फिर बाहर ना निकले। तो हम intravenously अगर glucose six phosphate देंगे, वो cell के अंदर enter नहीं हो पाएंगे, क्योंकि ट्रांसपोर्ट प्रोटीन गुलट भी इसको नहीं ले जा सकते ग्लूकोस सिक्स फॉस्फेट को सेल के अंदर से। बाहर एक्सपोर्ट करने के लिए उसको एक स्पेसिफिक जो है वो ट्रांसपोर्टर चाहिए, लेकिन यहाँ मेन रीजन इसका यही है, द नेगेटिव चार्ज ऑफ द फॉस्फेट मेक्स इट इम्परमेबल टू डिफ्यूज फ्रॉम द सेल। अब फर्स्ट स्टेप जो है वो एक इरिवर्सिबल स्टेप है। अब उसके बाद ग्लूकोस सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट हो जाते हैं फ्रक्टोस सिक्स फॉस्फेट में।
तो नंबर सेकंड स्टेप इज द आइसोमराइजेशन स्टेप. फर्स्ट इज द फॉस्फोराइलेशन स्टेप एंड द सेकंड स्टेप इज द आइसोमराइजेशन स्टेप. आइसोमराइजेशन में क्या होते हैं, इसका स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट में चेंज हो जाते हैं. जो मॉलिकुलर स्ट्रक्चर वो सेम रहेंगे मगर स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट में चेंज हो जाते हैं. तो यहाँ पे क्या हो जाते हैं, अल्डोज ग्रुप जो वो कीटोस में चेंज हो जाते हैं. पहले जो अल्डोज ग्रुप थे वो चेंज हो गया कीटोस में, यानी पहला ग्लूकोज 1 ग्लूकोज 6 फॉस्फेट थे, अब ये बन गया फ्रेक्टोज 6 फॉस्फेट. अब इस रिएक्शन को कैटलाइज करते हैं फॉस्फो ग्लूको आइसोमरेस, ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन है. उसके बाद नंबर थर्ड रिएक्शन, फ्रेक्टोज 6 फॉस्फेट इज देन कन्वर्टेड इनटू फ्रेक्टोज 1,6 बिसफॉस्फेट. दिस रिएक्शन इज कैटलाइज्ड बाय एन एंजाइम नोन एज फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज. दिस इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट रेगुलेटरी एंजाइम ऑफ ग्लाइकोलाइसिस. आप इस एंजाइम को खास करके याद रखिए, और इस एंजाइम को हेक्सोकाइनेज, फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज एंड पाइरावेट काइनेज, these are the three main enzymes of glycolytic regulations. तो फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज कैटलाइज करते हैं फ्रेक्टोज 6 फॉस्फेट को फ्रेक्टोज 1,6 बिसफॉस्फेट. यहाँ और एक एटीपी की इन्वेस्टमेंट होती है. तो वो एटीपी कहाँ पे अटैच कर देते हैं, ग्लूको यानी फ्रेक्टोज की कार्बन नंबर 1 पोजिशन, क्योंकि पहले 6 पोजिशन पे पहले अटैच थी, आप कौन सी पोजीशन पे अटैच की, कार्बन नंबर 1 पोजीशन पे. तो इस एंजाइम को कैटलाइज कर रहे हैं फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज, और इस एंजाइम को भी इफेक्टिवली काम करने के लिए एक कोफैक्टर चाहिए, एक डाइवेलेंट मेटल आयन चाहिए, खासकर मैग्नीशियम 2 पॉजिटिव. नंबर थर्ड, देन फ्रेक्टोज 1,6 बिसफॉस्फेट इज कन्वर्टेड इनटू ग्लिसरलडिहाइड 3 फॉस्फेट एंड डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट. इस फेज को हम कहते हैं क्लीवेज और स्प्लिटिंग फेज भी कहा जाता है. अब यहां तक ग्लूकोज 6 कार्बन मॉलिक्यूल थे, ग्लूकोज 6 फॉस्फेट ये भी 6 कार्बन कंपाउंड थे, उसके बाद फ्रेक्टोज 6 फॉस्फेट ये भी 6 कार्बन कंपाउंड थे, फ्रेक्टोज 1,6 बिसफॉस्फेट ये भी 6 कार्बन कंपाउंड. अब ये 6 कार्बन कंपाउंड जो है वो 2 मॉलिक्यूल ऑफ 3 कार्बन कंपाउंड में स्प्लिट हो गए, यानी ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट. यहाँ देखिए इसके सिर्फ 3 कार्बन है, 1 कार्बन नंबर 1, कार्बन नंबर 2 एंड कार्बन नंबर 3. नंबर दूसरा डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट, ये भी क्या है, कार्बन नंबर 1, 2 एंड 3, 3 कार्बन कंपाउंड. तो 6 कार्बन कंपाउंड जो है उसका स्प्लिटिंग हुआ 2 कार्बन 2 मॉलिक्यूल ऑफ 3 कार्बन कंपाउंड में. अब डाइहाइड्रोक्सी और इस रिएक्शन को कैटलाइज कर रहे हैं एक एंजाइम जिसको हम कहते हैं अल्डोलेज एंजाइम. डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट इमीडिएटली कन्वर्ट हो जाते हैं, इंटर कन्वर्जन हो जाएंगे ग्लिसरलडिहाइड 3 फॉस्फेट में. अब यहाँ स्टेप नंबर 6 से लेकर स्टेप नंबर 10 तक हम उसको कहते हैं एनर्जी जनरेशन फेज या पे ऑफ फेज. अब जो सेल पहले एटीपी 2 इन्वेस्ट की थी, अब उसका रीजनरेशन होगा इस 6th से लेकर 10th स्टेप तक. तो यहाँ पे आपको खासकर कुछ पॉइंट्स को खासकर याद रखने, क्योंकि एग्जाम में ज्यादातर क्वेश्चंस यहीं से ही बनते हैं. अब ग्लिसरलडिहाइड 3 फॉस्फेट, यहाँ से हम 2 मॉलिक्यूल लेंगे, क्योंकि 2 मॉलिक्यूल्स हैं डाइहाइड्रोक्सीएसीटोन फॉस्फेट, ये भी वापस चेंज होते हैं ग्लिसरलडिहाइड 3 फॉस्फेट में. अब यहाँ हम सामने 2 रखेंगे ताकि हर एक कंपाउंड्स की क्या है, 2 मॉलिक्यूल है, ग्लिसरलडिहाइड 3 फॉस्फेट की 2 मॉलिक्यूल है. तो स्टेप नंबर 6 को हम कहते हैं ऑक्सीडेशन स्टेप, यहाँ पे ही ऑक्सीडेशन होते हैं. कल यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ऑक्सीडेशन स्टेप कौन सी एंजाइम कैटलाइज करते हैं या कहाँ पे होते हैं, कौन सी स्टेज में होते हैं. जब ग्लिसरलडिहाइड 3 फॉस्फेट कन्वर्ट हो जाते हैं 1,3 बिसफॉस्फोग्लिसरेट में, तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन होते हैं. फर्स्ट ऑक्सीडेशन होते हैं एनएडी, और ये चेंज होते हैं एनएडीएच में. साइमल्टेनियसली एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट वहां पे पार्टिसिपेट करते हैं, एटीपी नहीं
एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, ये भी इम्पॉर्टेंट है कि कौन सी स्टेज पे इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं, इन्वॉल्व होते हैं। तो जब ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट को चेंज करते हैं 1,3-bisphosphoglycerate में, सबसे पहले जो है NAD जो है वो ऑक्सीडेशन कराते हैं ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट का, और ये रिड्यूस हो जाते हैं NADH में। एट द सेम टाइम 2 इनऑर्गेनिक फॉस्फेट पार्टिसिपेटेड, उसके बाद ये कंपाउंड बनते हैं 1,3-bisphosphoglycerate। पहले क्या था, ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट यानी ग्लिसरल डिहाइड के फॉस्फेट नंबर थर्ड पे फॉस्फेट अटैच थे कार्बन नंबर थर्ड पे, अब कार्बन नंबर 1 पे भी अटैच हो गए। ये कार्बन नंबर 1 पे जो फॉस्फेट अटैच किया वो किसने की, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट ने, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट ने। उसके बाद 1,3-bisphosphoglycerate, यहाँ पे एक पॉइंट और बताना चाहता हूँ, इस स्टेज को इनहिबिट करते हैं एक इनहिबिटर जिसको हम कहते हैं आइडो स्टेट। तो अक्सर क्वेश्चन यहाँ पूछे जाते हैं, आइडो स्टेट इज द पोटेंटली इनहिबिटर ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग एंजाइम, ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस, आल्डोलेस एंजाइम और फॉस्फोग्लूकोआइसोमेरेस। द करेक्ट आंसर इज द ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस। तो ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस के सल्फाहाइड्रल ग्रुप पर अटैच जो सिस्टीन होते हैं, सिस्टीन रेसिड्यू, उसी को टारगेट करते हैं। अब क्वेश्चन यहाँ ये भी पूछे जाते हैं, जो आइडो स्टेट है, जो आइडो स्टेट है आइडो स्टेट यानी एक पोटेंट इनहिबिटर है ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस का, तो ये टारगेट करते हैं सल्फाहाइड्रल ग्रुप ऑफ सिस्टीन रेसिड्यू। उसके बाद 1,3-bisphosphoglycerate कन्वर्ट हो जाते हैं 3-phosphoglycerate में। तो यहाँ जिसके पास हाई एनर्जी फॉस्फेरस ट्रांसफर थे ये कार्बन नंबर 1 के पास, अब उसने किसको दे दी, ADP को दे दी, तो ADP किसमें चेंज हो गया, ATP। यहाँ पे हम 2 क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि 2 हमारे पास ट्रायोस कंपाउंड्स हैं, डाइहाइड्रोक्सी स्टोन फॉस्फेट ये भी इमीडिएटली कन्वर्ट हो रहा था ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट, इसलिए आप लोग कंफ्यूज नहीं होना। यहाँ पे मैं 2 लिखने की वजह ये है क्योंकि ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट से रिएक्शन 2-2 तरीके से चल रहे हैं, तो हम कंबाइनली इसको सामने 2 लिख रहे हैं। अब यहाँ पे स्टेप नंबर 7 ये है सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन, यहाँ पे सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन डायरेक्ट सबस्ट्रेट से ATP जनरेट होता है। तो यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कौन कौन से स्टेप्स पर सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन होती है, एक तो स्टेप नंबर 7 और दूसरा स्टेप नंबर 10। तो कार्बन नंबर 1 के पास हाईली फॉस्फोरल ट्रांसफर पोटेंशियल थी जिसकी वजह से कार्बन नंबर 1 ने अपना ATP किसको दी, ये फॉस्फेट ग्रुप ADP को दिया, तो ये चेंज हो गए ATP में और इस रिएक्शन को कैटेलाइज कर रहे हैं फॉस्फोग्लिसरेट काइनेज। देन Now the 3-phosphoglycerate is converted into 2-phosphoglycerate and the reaction is catalyzed by the phosphoglycerate mutase. Now the 2-phosphoglycerate mutase is then converted into phosphoenol pyruvate. Here hydrolysis hote hain yahan pe water aur is reaction ko catalyze kar rahe hain enolase aur is enolase ka bhi ek inhibitor hai usko hum kehte hain fluoride. एफ आगे यहाँ पे मैंने डिस्कस की है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा फिर से आप लोगों को बताना चाहता हूँ, यानी इनोलेस एंजाइम को इनहिबिट करते हैं फ्लोरेट और इनोलेस एंजाइम को भी इफेक्टिवली काम करने के लिए एक डाइवेलेंट कैटायन चाहिए या मैग्नीशियम चाहिए या मैग्नीस, तो ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन है। उसके बाद फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट इज देन कन्वर्टेड इनटू 2 मॉलिक्यूल ऑफ पाइरुवेट एंड द रिएक्शन इज कैटालाइज्ड बाय पाइरुवेट काइनेज। तो लास्ट स्टेप में भी 2,8-phosphoenol pyruvate से यहाँ पे भी ATP से ATP बनते हैं। तो 2 जगहों पे सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरेशन, एक तो स्टेप नंबर 7 और दूसरा स्टेप नंबर 10 पे। तो ये हमने डिस्कस की थी, ये भी इसी का ही चार्ट थे। नाउ द डिफरेंस बिटवीन हेक्सोकाइनेस एंड ग्लूकोकाइनेस।
तो हेक्सोकाइनेज का जो हमने यहाँ पे मेंशन की थी हेक्सोकाइनेज एंजाइम, इस एंजाइम का भी एक आइसोमरस है जिसको हम कहते हैं ग्लूकोकाइनेज। हेक्सोकाइनेज एंजाइम जो है ये तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म में हर सेल्स में काम करते हैं, मगर ग्लूकोकाइनेज जो है वो सिर्फ स्पेसिफिक हेपेटोसाइट्स में होते हैं या बीटा सेल्स ऑफ पैंक्रियास में मौजूद होते हैं। तो इन दो एंजाइम्स के भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, क्वेश्चन किस तरह से बनते हैं सीएसआर में ये आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा। हेक्सोकाइनेज जो तमाम सेल्स में मौजूद होते हैं, ऑल लिविंग सेल्स में, ऑल टिश्यूज में एंड ऑल ऑर्गेनिजम्स, मगर ग्लूकोकाइनेज जो है वो स्पेसिफिकली सिर्फ हेपेटोसाइड यानी पैंक्रियाटिक सॉरी लिवर्स और बीटा सेल्स ऑफ पैंक्रियास में ही मौजूद होते हैं। अब इस ग्लूकोकाइनेज को दूसरा नाम भी है जिसको हम कहते हैं हेक्सोकाइनेज डी भी कहा जाता है। केएम वैल्यू लो, हेक्सोकाइनेज का केएम वैल्यू क्या है, लो है, मगर ग्लूकोकाइनेज का केएम वैल्यू हाई है। तो केएम वैल्यू जिसका कम हो यानी उसमें एफिनिटी ज्यादा होते हैं, और जिसका केएम वैल्यू ज्यादा हो उसका एफिनिटी कम होते हैं। और दूसरा जो हेक्सोकाइनेज है, हेक्सोकाइनेज ये नॉन स्पेसिफिक है। हेक्सोकाइनेज जो है वो कोई भी सबस्ट्रेट पे ऑपरेट कर सकते हैं, कोई भी हेक्सो शुगर पे ऑपरेट करते हैं, चाहे वो ग्लूकोस हो, चाहे फ्रक्टोस हो, चाहे मानोस हो, मगर इसको एक स्पेसिफिक कंपाउंड चाहिए, एक स्पेसिफिक सबस्ट्रेट चाहिए। ये सिर्फ ग्लूकोस पे ही ऑपरेट करते हैं, सिर्फ ग्लूकोस को ही यूज करते हैं एज ए सबस्ट्रेट। तो नंबर सेकंड, हेक्सोकाइनेज जो है वो तमाम ऑर्गेनिजम्स के टिश्यूज में प्रेजेंट है, और ये सिर्फ लिवर सेल्स या पैंक्रियास के बीटा सेल्स में मौजूद है, नॉट इफेक्टेड बाय इंसुलिन। हेक्सोकाइनेज को इंसुलिन कोई इफेक्ट नहीं करते हैं, मगर ग्लूकोकाइनेज को स्टिमुलेट करते हैं, या ग्लूकोज स्टिमुलेट करते हैं या इंसुलिन इसको स्टिमुलेट करते हैं। एलोस्टेरिकली इसको इनहिबिट करते हैं ग्लूकोज, मगर इसको इनहिबिट नहीं करते हैं ग्लूकोज 6 फॉस्फेट। तो यहाँ पे क्वेश्चन किस तरह से बनते हैं देखो, कल इस तरह से स्टेटमेंट आते हैं, केम वैल्यू फॉर ग्लूकोकाइनेज इज हाई पहला, दूसरे बताएं ग्लूकोकाइनेज इज ए स्पेसिफिक प्रोटीन विच फॉस्फोरिलेट इज एनी ऑफ द हेक्सोस, ट्रू और फॉल्स, इस तरह से स्टेटमेंट आते हैं। तो इस तरह से आपका इसी हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज पे भी बहुत क्वेश्चंस बन सकते हैं। अब नंबर थर्ड, एनर्जी बैलेंस शीट। तो अभी तक हमने ग्लाइकोलिसिस के स्टेप्स पढ़े हैं, अब हम देखते हैं यहाँ पे एनर्जी कितने इन्वेस्ट की और कितना जनरेट हुआ। तो हेक्सोकाइनेज सबसे पहले ग्लाइकोलिसिस के स्टेप फर्स्ट में मैंने डिस्कस की थी कि ग्लूकोज इज कन्वर्टेड इनटू ग्लूकोज 6 फॉस्फेट, कौन करते हैं, हेक्सोकाइनेज एंजाइम। उस वक्त स्टेप फर्स्ट में एक एटीपी का यूटिलाइज हुआ था। फिर इसके बाद फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज यानी स्टेप नंबर थर्ड में ग्लूकोज 6 फॉस्फेट से बना फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट, फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट से बना फ्रक्टोज 1,6 बीस फॉस्फेट। तो उस वक्त एंजाइम फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज यूज हुए थे, उस वक्त भी सेल ने एक एटीपी अपना इन्वेस्ट की थी। तो टोटल कितने एटीपी इन्वेस्ट की सेल ने, 2 एटीपी। अब उसके बाद स्टेप नंबर 6 में जब ग्लिसरल डिहाइड 3 फॉस्फेट से 1,3 बीस फॉस्फो ग्लिसरेट बन रहा था, उस वक्त 2 एनएडीएच का जनरेट हुआ, 2 एनएडीएच जनरेट हुए। तो फॉस्फोग्लिसरेट काइनेज जब उसके बाद स्टेप नंबर 7 में 2 एटीपी जनरेट हुए थे, और स्टेप नंबर 10 में फॉस्फोइनॉल पाइरेवेट से जब पाइरेवेट बना उस वक्त 2 एटीपी जनरेट हुए। तो यहाँ पे मैंने बैलेंस शीट बनाए, 2 एटीपी सेल ने इन्वेस्ट की, 4 एटीपी जनरेट हुआ। तो टोटल कितने एटीपी जनरेट, नेट एटीपी गेन हुआ 2, किससे, ये सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन से, यानी सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन से 2 एटीपी, 2 नेट एटीपी गेन। अब 1 NADH कितने एटीपी के बराबर है, 2.5 एटीपी के बराबर है। ये जब आप ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन पढ़ेंगे तो वहां आपको समझ आएंगे, क्योंकि जब ये एक NADH
कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से गुजरते हैं तो चार प्रोटॉन की पंपिंग करते हैं, फिर इसके बाद कॉम्प्लेक्स सेकंड से तो एफएडी गुजरते हैं, वो कोई प्रोटॉन को पंपिंग नहीं करते हैं। जब कॉम्प्लेक्स थर्ड में पहुंचते हैं, थर्ड जो है वो भी चार प्रोटॉन का पंपिंग करते हैं। फिर इसके बाद कॉम्प्लेक्स थर्ड से होने के बाद जब यही प्रोटॉन्स कॉम्प्लेक्स फोर्थ से गुजरते हैं तो ये दो प्रोटॉन्स को, टोटल एक एनएडीएच से 10 प्रोटॉन्स की पंपिंग होते हैं, तो इस 10 प्रोटॉन की पंपिंग से 2.5 एटीपी बनते हैं। तो इसलिए एक एनएडीएच 2.5 एटीपी के बराबर है और गैलेक्टोलिसिस में हमें दो एनएडीएच बना था, दो एनएडीएच कितने एटीपी के बराबर होंगे, 5 एटीपी के बराबर होंगे। तो ग्लाइकोलिसिस में नेट एटीपी गेन कितना हुआ, 5 एनएडीएच की ऑक्सीडेशन होगा, जब कंप्लीट ऑक्सीडेशन होंगे तब 5 एटीपी होंगे और 2 एटीपी सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन से बना, तो नेट एटीपी ग्लाइकोलिसिस से 7 एटीपी बनेंगे। अब नेट रिएक्शन ग्लाइकोलिसिस का, दो एक तो 1 ग्लूकोज मॉलिक्यूल यूटिलाइज हुए, 2 एनएडीएच मॉलिक्यूल यूटिलाइज हुआ, 2 एडीपी यूटिलाइज हुए, 2 इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। तो हमें प्रोडक्ट क्या मिला, 2 मॉलिक्यूल ऑफ पाइरूवेट और 2 एनएडीएच, 2 एटीपी एंड 2 टाइम्स वाटर मॉलिक्यूल जो है वो जनरेट हुए। नाउ इनहिबिटर ऑफ ग्लाइकोलाइटिक पाथवे, ये मैंने जब पाथवे पढ़ाया उस वक्त भी डिस्कस की थी, 3 इनहिबिटर हैं अक्सर नेट में भी और गेट में भी और बाकी अदर डीबीटी में भी, या आईसीएमआर का हो या आईकार का हो, इनमें इस इनहिबिटर से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो एक इनहिबिटर है आइडोएसिटेट, मैंने कहा था आइडोएसिटेट जो है वो कौन सी एंजाइम को टारगेट करते हैं, ग्लिसरल डिहाइड्रोफॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस एंजाइम को, और ग्लिसरल डिहाइड थ्री फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस की कौन सी ग्रुप को ये टारगेट करते हैं, ये टारगेट करते हैं सल्फाहाइड्रल ग्रुप ऑफ सिस्टीन रेजिड्यू, तो ये सल्फाहाइड्रल ग्रुप ऑफ सिस्टीन रेजिड्यू उसी को टारगेट करते हैं। दूसरा आर्सेनेट, तो आर्सेनेट इनहिबिट सिंथेसिस ऑफ एटीपी इन द कन्वर्जन ऑफ 1,3-bis फॉस्फोग्लिसरेट टू 3-फॉस्फोग्लिसरेट, आर्सेनेट भी एक इनहिबिटर है, तो ये एटीपी सिंथेसिस को रोकते हैं, कहाँ पे, जहां 1,3-bis फॉस्फोग्लिसरेट से जब 3-फॉस्फोग्लिसरेट बनते हैं उस वक्त, जब आर्सेनेट यानी यहाँ पे जब इनकॉर्पोरेट होते हैं तो उस वक्त नेट एटीपी गेन जो है वो जीरो होगा। कल यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आर्सेनेट की इनकॉर्पोरेशन में ग्लाइकोलिसिस में नेट एटीपी कितने बनेंगे, तो जब आर्सेनेट वहां पे इनकॉर्पोरेट होंगे तो नेट एटीपी गेन जो है ग्लाइकोलिसिस में जीरो होगा, क्योंकि दो इनवर्स होती दो ही एटीपी बनेंगे, तो 2-2 = 0। तो जब आर्सेनेट वहां पे आर्सेनेट इनहिबिटर इनकॉर्पोरेट होंगे ग्लाइकोलाइटिक पाथवे में, उस वक्त नेट एटीपी गेन जो है वो जीरो रहेगी। नंबर थर्ड इनहिबिटर इज फ्लोराइड, व्हिच टारगेट इज द एंजाइम इनोलेस व्हिच कन्वर्ट्स टू फॉस्फोग्लिसरेट टू फॉस्फोइनोल पाइरूवेट, एंड नंबर थर्ड द फेट ऑफ ग्लाइकोलाइसिस। तो ग्लाइकोलाइसिस के फेट क्या है, ग्लाइकोलाइसिस से एक तो ग्लूकोज बने, तो ग्लूकोज वेरियस स्टेप्स से गुजरने के बाद उससे क्या बनते हैं, 2 मॉलिक्यूल ऑफ पाइरूवेट। तो इस 2 मॉलिक्यूल ऑफ पाइरूवेट को अगर ऑक्सीजन मिला, अगर ऑक्सीजन मिला एरोबिक कंडीशंस में, ये इससे बनेंगे एस्टाइल को एंजाइम ए। पाइरूवेट से एस्टाइल को एंजाइम बनने तक के पाथवे को हम कहते हैं पाइरूवेट ऑक्सीडेशन, जहां पे 2 कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो रिलीज होते हैं। तो जब एस्टाइल को एंजाइम ए फिर इंटर होगा साइट्रिक एसिड साइकिल में, जिसको हम कहते हैं क्रप्स साइकिल में, एसिटाइल को एंजाइम ए कहां पे इंटर होंगे, साइट्रिक एसिड साइकिल में, क्रप्स साइकिल में। तो क्रप्स साइकिल में टोटल 4 कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होंगे, 4 टाइम्स वाटर रिलीज होगा। अब एनारोबिक कंडीशंस में इस ग्लूकोज के फेड, अगर ग्लूकोज को ऑक्सीजन नहीं मिला एनारोबिक कंडीशंस में, खासकर जैसे कि हम वाइग्रस एक्सरसाइज करते हैं मसल में, उस वक्त ये वाला पाथवे जो है वो ऑपरेट होते हैं। तो एनारोबिक कंडीशंस में लैक्टेट बनते हैं,
फर्मेंटेशन ऑफ लैक्टेट इज वाइटल कंट्रैक्टिंग मसल्स, इरिथ्रोसाइट आरबीसीज में भी लैक्टेट बनते हैं और कुछ बाकी सेल्स में और कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में भी ये वाला पाथवे अपनाते हैं। अब एनारोबिक कंडीशंस में जब फर्मेंटेशन होते हैं तो इथाइल अल्कोहल बनते हैं, तो ये हो गया ग्लूकोज के फैट। नाउ हियर आर सम क्वेश्चंस। ग्लूकोकाइनेज इज कैरेक्टराइज्ड बाय विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट, तो इसके लिए मैं 30 सेकंड्स देता हूं। सो इफ एनीवन गिव द आंसर ऑफ द क्वेश्चन, सो प्लीज अनम्यूट योर रिस्पेक्टिव माइक। फर्स्ट का ए और सेकंड का सी। ओके, थोड़ा सा हम पहले डिस्कस करते हैं क्योंकि इससे मैं आप लोगों को एक एनालॉजी पे समझाऊंगा कि आप लोगों को कैसे पढ़ना है। तो इस क्वेश्चन से पता चलेंगी हमें किस तरह से पढ़ना है, सीएसआर के लिए खुद को कैसे प्रिपेयर करें। ग्लूकोकाइनेज इज कैरेक्टराइज्ड बाय विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट, तो ग्लूकोकाइनेज के बारे में पूछ रहे हैं, इसके बारे में मैंने एक स्लाइड में आप लोगों को अच्छे से डिस्कस भी किया था। तो ग्लूकोकाइनेज की क्या क्या करेक्टर, इट हैज मच केएम वैल्यू या मिशेल्स कॉन्स्टेंट भी कहा जाते हैं फॉर ग्लूकोज देन हेक्सोज। तो कहते हैं पहली स्टेटमेंट में यानी ग्लूकोकाइनेज में केएम वैल्यू ज्यादा है ग्लूकोज के लिए देन हेक्सोकाइनेज, सो दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट। नंबर सेकंड, इट फॉस्फोरिलेट्स मोर टू हेक्सोज, बिल्कुल गलत। तो ये मैंने कहा था हेक्सोकाइनेज जो है वो इनडिस्क्रिमिनेटली कोई भी सिक्स कार्बन शुगर को एज ए सबस्ट्रेट यूज करते हैं मगर ग्लूकोकाइनेज नहीं, ये स्पेसिफिक है, ये सिर्फ ग्लूकोज को ही करते हैं, तो इसलिए ये स्टेटमेंट हो गया गलत। इट इज एन एलोस्टेरिक एंजाइम, ये एलोस्टेरिक एंजाइम नहीं है। कौन सा वाला है, हेक्सोकाइनेज जो है वो एलोस्टेरिक एंजाइम है, ये एलोस्टेरिक एंजाइम। इट इज फाउंड इन मोस्ट सेल्स, तो ये कहते हैं कि ये हर सेल्स में मौजूद होते हैं, ये भी गलत है क्योंकि ये सिर्फ स्पेसिफिक सेल्स में मौजूद है या लिवर सेल में या बीटा सेल या पैंकर। सो द आंसर इज करेक्ट, तो जिसने आंसर दी बिल्कुल एब्सोल्यूट करेक्ट आंसर दिए। अब नंबर सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन का आंसर क्या बताइए आपने, सी। ओके, फ्लोराइड इज एन इनहिबिटर ऑफ, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, फ्लोराइड डीएम हमने बताया था ये इनोलेज एंजाइम को टारगेट करते हैं। सो यहाँ पे और एक क्वेश्चन है, इसके लिए भी मैं 30 सेकंड देता हूं पर क्वेश्चन, पहले आप क्वेश्चन करेंगे उसके बाद हम इस क्वेश्चन को थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं। ओके, टाइम सब आने बड़ी, थर्ड का सी, हाँ फोर्थ का। ओके, हम पहले थर्ड को डिस्कस करते हैं। एट द एंड ऑफ ग्लाइकोलिसिस एक्स इज द नेट एनर्जी गेन, क्वेश्चंस को समझे। तो यहाँ पे मैं एक पॉइंट और ऐड करना चाहता हूँ, जब आप सीएसआर एग्जाम्स में अटेंड करते हो तो उस वक्त एक पॉइंट आपको जहन में रखनी है, आप अपने साथ वॉच लेके जाए, आप हर एक क्वेश्चंस को पढ़िए क्योंकि अक्सर क्या होते हैं आप लोग क्वेश्चंस को बिना पढ़े छोड़ देते हैं, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं उसी क्वेश्चन से हम आंसर निकाल सकते हैं, कुछ लॉजिकल बेसिस पे होते हैं, तो आप इग्नोर करते हुए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप इजीली टारगेट कर सकते थे उनको भी छोड़ देते क्योंकि वहां पे 75 क्वेश्चंस होते हैं और 75 में से 25 ही अटेम्प्ट करने होते हैं, खासकर पर्टिकुलरली सेक्शन सी में। तो आप सेक्शन सी में आप अपने साथ एक रिस्ट वॉच जरूर साथ लेके जाइए और जितना मुमकिन हो सके आप फास्ट चेक पे क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़िए।
क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आप प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज और अपने एनालिसिस के बेसिस पे आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी एक ऐसा क्वेश्चन, एट द एंड ऑफ ग्लाइकोलिसिस एक्स इज द नेट एनर्जी गेन। यहाँ कह रहे हैं ग्लाइकोलिसिस का जब एंड पे एक्स जो है वो नेट एनर्जी गेन, इतने एनर्जी ग्लाइकोलिसिस में गेन हो गए एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से। वाई जो है वो पाते, बट देयर इज ऑल्सो एनर्जी स्टोर इन द फॉर्म ऑफ जेड। ये कहते हैं कुछ एनर्जी अभी जेड के फॉर्म में भी स्टोर है। तो सबसे पहले ग्लाइकोलिसिस में एक्स एटीपी, वन एटीपी, और ये एक एटीपी जो है वो गेन हो गया ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन से, और जेड जो है वो एनएडीएच। तो पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि हमें गेन कितने हो गए, दो एटीपी गेन हो गए, मगर दो एटीपी जो गेन हुआ था वो ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन से नहीं बल्कि किस से गेन हुआ था, सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन से। तो ये गलत हो गया, एनएडीएच तो हुए थे मगर यहाँ पे स्टेटमेंट गलत है, तो आपको आगे देखना ही नहीं। तो कल टाइम बचाने के लिए आप क्या करें, एक एटीपी है, स्टेटमेंट यहीं पे गलत हो रहे, आगे देखने की जरूरत ही नहीं। अब दूसरा क्वेश्चन से, दो एटीपी गेन हुए थे, बिल्कुल करेक्ट, ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन से गेन हुआ था या सबस्ट्रेट लेवल से, तो सबस्ट्रेट लेवल से ये गलत, आगे इसको देखने की जरूरत ही नहीं। जब ये स्टेटमेंट गलत हो गया देखने की, नंबर थर्ड, टू एटीपी जनरेट हो गए किससे हुआ था, सबस्ट्रेट लेवल फास्फोरिलेशन से, बिल्कुल ये भी करेक्ट, ये भी करेक्ट। तो यहाँ पे देखने, तो जो एटीपी जो एनर्जी स्टोर थे वो किस फॉर्म में, एनए डीपीएच की फॉर्म में है या एनएडीएच की फॉर्म में है, NADPH की फॉर्म में नहीं है, NADPH की फॉर्म में होते हैं जब फोटोसिंथेसिस को डील करते हैं, यहाँ एनर्जी स्टोर होते हैं NADH। तो अब सीधा ये भी यहाँ गलत हो गया, अब स्टेप नंबर डी पे जाओ, दो ATP गेन हुए सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन से और एनर्जी जो स्टोर रहा है वो NADH की फॉर्म, तो द करेक्ट आंसर इज डी। तो इसी तरह से फोर्थ क्वेश्चन, Glycerol dehydrate 3-phosphate dehydrogenase an enzyme of glycolytic pathway was modified with iodostatic acid that resulted in the loss of enzyme activity. This is due to the modification of active site residue. तो यहाँ क्वेश्चन कह रहे हैं glycerol dehydrate 3-phosphate dehydrogenase जब इस इंजाइम को, ये एक ग्लाइकोलिस का एक इंजाइम है, इंपॉर्टेंट इंजाइम, इस इंजाइम को जब मॉडिफाई करेंगे आप iodostatic से तो इंजाइम का एक्टिविटी तो खत्म होगा, तो मॉडिफिकेशन आप कहाँ पे करोगे, कौन से हिस्से पे आप करोगे। मैंने डिस्कस की थी, मैंने ऐसे क्वेश्चन नहीं डाला जो अभी मैंने डिस्कस नहीं किया, तो आप इसका आंसर, हाँ सी। तो मैंने कहा था आइडोएसिटेट जो है वो टारगेट करते हैं कहाँ पे, सिस्टीन पर, सी नहीं, सिस्टीन नहीं, हाँ सिस्टीन, सी पॉट सही है, तो सल्फाहाइड्राइल ग्रुप ऑफ सिस्टीन को टारगेट करते हैं, इसलिए द करेक्ट आंसर इज सी। तो यहाँ पे और एक क्वेश्चन है, कन्वर्जन ऑफ ग्लूकोज 6-फॉस्फेट रिक्वायर्स एटीपी। ये क्वेश्चन शायद मैंने पहले बताया भी था, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं ये क्वेश्चन। सो इस क्वेश्चन के लिए मैं ज्यादा टाइम नहीं दूंगा, ओनली 10 या 15 सेकेंड्स। अच्छा यहाँ बता रहे क्वेश्चन, कन्वर्जन ऑफ ग्लूकोज टू ग्लूकोज 6-फॉस्फेट रिक्वायर एटीपी, हियर क्रिटिकली पेशेंट आर गिवन ग्लूकोज सॉल्यूशन इंट्रावेनस इन स्टेम, द मेजर रीजन फॉर नॉट गिविंग ग्लूकोज डायरेक्टली, ग्लूकोज 6-फॉस्फेट डिग्रेडेड वेरी फास्ट इन द ब्लड बिफोर एंटर इन द सेल्स। गलत, डी कमर्शियल प्रिपरेशन ऑफ ग्लूकोज 6-फॉस्फेट आर ऑलवेज कंटामिनेटेड विद टॉक्सिक केमिकल्स। गलत, हाई कॉस्ट ऑफ ग्लूकोज 6-फॉस्फेट। गलत, सेल कैन नॉट टेक अप ग्लूकोज। ये है ना, मैंने बताया था क्योंकि ग्लूकोज 6-फॉस्फेट जो है वो परमेबल नहीं है, वो डायरेक्ट सेल के अंदर नहीं पहुंच पाते हैं, तो इसलिए हम ग्लूकोज देते हैं पेशेंट्स को, राइट। सॉरी, फोर्थ एक का तो आंसर आ ही चुका है। हाँ, फॉर इच ग्लूकोज ऑफ मॉलिक्यूल ब्रोकन डाउन ग्लूकोज देयर इज नेट गेन ऑफ एटीपी मॉलिक्यूल। अब उसके बाद जाते हैं हम रेगुलेशन ऑफ ग्लाइकोलिसिस पे, तो ग्लाइकोलिसिस की रेगुलेशन पे जाते हैं। टू टाइप्स ऑफ कंट्रोल फॉर मेटाबॉलिक रेट, तो रेगुलेट करते हैं ग्लाइकोलिसिस को टू पाथवेज। सबस्ट्रेट लिमिटेड, व्हेन कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट इन द सेल आर नियर इक्विलिब्रियम, जब रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स सेल के अंदर एक इक्विलिब्रियम में होंगे, इक्वल क्वांटिटीज में, इक्वल अमाउंट में प्रेजेंट होंगे,
देन द एवेलेबिलिटी ऑफ सब्सट्रेट विच डिसाइड, उस वक्त कौन डिसाइड करेंगे कि ये रिएक्शन आगे बढ़ेगा या वहीं पे रहेंगे, उस वक्त जो है वो सब्सट्रेट का अवेलेबिलिटी डिसाइड करेंगे कि इस रिएक्शन को आगे बढ़ना है या इस रिएक्शन को यहीं पे रहना है। तो नंबर सेकंड, एंजाइम लिमिटेड, जब सब्सट्रेट और प्रोडक्ट्स इक्विलिब्रियम में नहीं है उस वक्त एंजाइम डिसाइड करेगी रिएक्शन आगे बढ़ेगी या नहीं। रेट ऑफ ग्लाइकोलिटिक पाथवेज कंट्रोल बाय एलोसेटिक रेगुलेशन, तो ग्लाइकोलिसिस के प्रोसेस को एलोसेटिक मैकेनिज्म्स के थ्रू रेगुलेट किया जाता है। तो मेन तीन एंजाइम हैं जो इस ग्लाइकोलिसिस को क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं। थ्री एंजाइम्स जो है वो कौन कौन से एंजाइम है, एक तो हेक्सोकाइनेज, फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज एंड पाइरूवेट काइनेज, दीज आर द थ्री मेन एंजाइम विच रेगुलेटेड द पाथवे ऑफ ग्लाइकोलिसिस। हेक्सोकाइनेज कौन से स्टेप्स को कैटालाइज करते हैं, स्टेप नंबर फर्स्ट, फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज स्टेप नंबर थर्ड, पाइरूवेट काइनेज स्टेप नंबर थर्ड। ये तीनों जो है स्टेप जो है वो इरिवर्सिबल स्टेप है, इरिवर्सिबल स्टेप। तो जब भी आप ग्लाइकोलिसिस के रेगुलेशंस की बात करेंगे तो आपको अपने जहन में रखना है इसी तीन इरिवर्सिबल स्टेप्स में, और जो एंजाइम इन तीन रिवर्सिबल रिएक्शंस को कैटालाइज करते हैं वही उस पूरे ग्लाइकोलिटिक पाथवे को रेगुलेट करते हैं। तो सबसे पहला जो है ग्लूकोज जब कन्वर्ट होते हैं ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में, एंजाइम लगते हैं हेक्सोकाइनेज, एक एटीपी का इन्वेस्ट होते हैं, एडीपी बनते हैं। तो नंबर सेकंड रिएक्शन स्टेप नंबर थर्ड में फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट से जब फ्रुक्टोज 1,6 बिस फॉस्फेट बनते हैं उस वक्त भी फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज जो है वो एक एंजाइम है, वो एटीपी को कन्वर्ट करते हैं एडीपी। और नंबर थर्ड पाइरूवेट काइनेज, दिस एंजाइम कैटालाइजेस द रिएक्शन फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट टू पाइरूवेट, हियर टू एटीपी आर जनरेटेड। अब देखिए तो हेक्सोकाइनेस हर एंजाइम्स के एक एक्टिवेटर भी होते हैं और एक इनहिबिटर भी होते हैं, हर एंजाइम के एक एक्टिवेटर और एक इनहिबिटर होते हैं। अब सबसे पहले हम बात करेंगे हेक्सोकाइनेस का एक्टिवेटर कौन है, तो इसका एक्टिवेटर एएमपी। तो यहाँ इस रेगुलेशन में अक्सर यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछ, क्योंकि मैंने सारे रेगुलेशन को यहाँ पे लिखे हैं, तो इससे CSR NET में भी बाकी अदर कम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत सारे क्वेश्चन पूछते भी हैं और यहाँ से क्वेश्चन बनते भी हैं। तो हेक्सोकाइनेस का एक्टिवेटर है एएमपी और इसका इनहिबिटर है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, और एटीपी इसका इनहिबिटर है। अब देखिए जब सेल के अंदर एडनोसिन मोनोफॉस्फेट की कंसेंट्रेशन ज्यादा होगा तो ये एक्टिवेट करेंगे ग्लाइकोलिटिक पाथवे को, फैसिलिटेट करेंगे तो ग्लाइकोलिसिस का प्रोसेस होगा। जब सेल के अंदर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट इनॉर्मस क्वांटिटी में मौजूद होंगे तो ये फीडबैक मैकेनिज्म, तो ये फीडबैक सिग्नल देंगे जिसकी वजह से जो है ग्लाइकोलिटिक पाथवे जो है वो इनहिबिट होंगे। तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट किस एंजाइम को इनहिबिट करते हैं, इसी हेक्सोकाइनेज एंजाइम को इनहिबिट करते हैं। और एटीपी, जब सेल के अंदर एटीपी इनॉर्मस क्वांटिटी में एनएफ क्वांटिटी में मौजूद होगा तो इस ग्लाइकोलिटिक पाथवे को ऑपरेट होने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जब आपके घर में पूरे राशन स्टॉक मौजूद हो तो आपको फिर एक्स्ट्रा खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती। तो इसी तरह भी ग्लाइकोलिसिस में जब सेल के अंदर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट या एटीपी ज्यादा क्वांटिटी में मौजूद है तो वो इनहिबिटिंग सिग्नल देंगे, फीडबैक मैकेनिज्म देंगे, हेक्सोकाइनेज को इनहिबिट करेंगे। जब हेक्सोकाइनेज को इनहिबिट करेंगे तो ग्लाइकोलिटिक पाथवे जो है वो वहीं पे स्टॉप होंगे। तो अक्सर क्वेश्चन बनते हैं कि हेक्सोकाइनेज का एक्टिवेटर कौन है, हेक्सोकाइनेज का इनहिबिटर कौन है। तो इसी तरह दूसरा एंजाइम जो है मेन रेगुलेटरी एंजाइम जिसको हम कहते हैं फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज, फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज, तो इस फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज के भी एक्टिवेटर हैं और इसके भी इनहिबिटर हैं। एक्टिवेटर कौन है, एएमपी। जब सेल के अंदर एडनोसिन मोनोफॉस्फेट की कंसंट्रेशन ज्यादा होंगे व्हिच प्रमोट्स और व्हिच फैसिलिटेट्स द प्रोसेस ऑफ ग्लाइकोलाइसिस। और दूसरा फ्रक्टोज 2,6 बिसफॉस्फेट, ये एक्टिवेटर है। तो ये आप इनको अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं कि इसके एक्टिवेटर। अब इनहिबिटर एटीपी,
तो जब सेल के अंदर इनॉर्मस क्वांटिटी में एनएफ क्वांटिटी में ज्यादा कंसंट्रेशन में एटीपी मौजूद हैं, तो ये एटीपी फीडबैक सिग्नल देते हैं और ये बंद कर देते हैं कौन सी एंजाइम को, फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज को, फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज को। दूसरा साइट्रेट, साइट्रेट एक इंटरमीडिएट है क्रब साइकिल का। जब स्टाइल को ए ऑक्सिलो स्टेट मिलकर बनते हैं तो साइट्रेट बनते हैं, तो ये साइट्रेट की कंसंट्रेशन जब सेल में ज्यादा होगा ये भी एक फीडबैक फीडबैक मैकेनिज्म की वजह से या फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज को इनहिबिट करते हैं, इसकी एक्टिविटी को रोकते हैं, तो ये क्या है, इसका इनहिबिटर हुआ। तीसरा एच पॉजिटिव एन, तो एच पॉजिटिव का क्या फायदा है, यानी आगे जाके प्रोटॉन्स की पंपिंग होते हैं, तो जब सेल के अंदर एच पॉजिटिव ज्यादा कंसंट्रेशन में होगा तो ये भी इनहिबिट करते हैं फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज की एक्टिविटी को। अब तीसरा एक अहम पॉइंट मैं यहाँ पे जोड़ना चाहूंगा कि फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज को हम कहते हैं रेट लिमिटिंग रिएक्शन भी कहा जाता है। इस एंजाइम को क्या कहते हैं, रेट लिमिटिंग रिएक्शन। पूरे का पूरा ग्लाइकोलिसिस का रिएक्शन जो है वो डिपेंड करते हैं इस एंजाइम का, रेट लिमिटिंग रिएक्शन करते हैं। तो ग्लाइकोलिसिस की पाथवे कितनी स्पीड से होना है, कितनी फास्टली होना है या कितना स्लो होना है, ये तय करते हैं, ये डिसाइड करेंगे ये एंजाइम फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज। तो अक्सर इस पे भी क्वेश्चन आते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग एंजाइम इज द रेट लिमिटिंग एंजाइम और रेट लिमिटिंग रिएक्शंस। अब नंबर फोर्थ जो रेगुलेटरी एंजाइम है ग्लाइकोलिसिस में वो है पाइरूवेट काइनेज। तो इसके भी एक्टिवेटर एएमपी और फ्रक्टोज 1,6-बिस फॉस्फेट, इसके इनहिबिटर हैं एटीपी, एस्टाइल कोए, एलानिन एंड ग्लूकागन। तो इन इनहिबिटर्स को याद रखने आपको, तो इनहिबिटर। अब ग्लूकागन कैसे, ग्लूकागन सीएमपी डिपेंडेंट प्रोटीन काइनेज फॉस्फोरिलेट पाइनेज। ग्लूकागन जो है वो थ्रू सीएएमपी डिपेंडेंट प्रोटीन काइनेज, यानी ये साइक्लिक एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट डिपेंडेंट प्रोटीन काइनेज के जरिए इस पाइरूवेट काइनेज को फॉस्फोरिलेट करेंगे। फॉस्फोरिलेटेड स्टेज में पाइरूवेट काइनेज जो है वो काम नहीं करते हैं, तो ग्लूकागन क्या करते हैं, पाइरूवेट काइनेज को फॉस्फोरिलेट करते हैं। तो ये फॉस्फोरिलेटेड कंडीशन में पाइरूवेट काइनेज जो है वो एक्टिविटी नहीं दिखाते हैं, काम नहीं करेंगे, ये काम करते हैं डीफॉस्फोरिलेटेड स्टेज में। तो इसलिए दीज आर द इनहिबिटर ऑफ दिस पाइरूवेट काइनेज एंड दीज आर द एक्टिवेटर ऑफ द पाइरूवेट काइनेज। अब एलोसिट्रिक एंजाइम किस तरह से काम करते हैं, तो एलोसिट्रिक एंजाइम जो है वो दो टाइप्स के होते हैं, एक तो होमोट्रॉपिक, दूसरा एक तो हिटरोट्रॉपिक, दूसरा होमोट्रॉपिक। होमोट्रॉपिक हिटरोट्रॉपिक जो है यानी उन एंजाइम्स को होते हैं जिसमें सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट अलग होगा, मॉड्यूलेटर बाइंडिंग साइट अलग होगी। याद रखिए एक्टिवेटर मीन्स विच फैसिलिटेट्स विच प्रमोट्स द एक्टिविटी ऑफ द एंजाइम, एंड इनहिबिटर मीन्स विच इनहिबिट्स द एक्टिविटी ऑफ एंजाइम। मॉड्यूलेटर कभी कुबार स्टेटमेंट में दे मॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर का मतलब है दोनों काम करेंगे, ये एक्टिवेटर भी हो सकते हैं या इनहिबिटर भी हो सकते हैं। तो एलोसिट्रिक एंजाइम में हिटरोट्रॉपिक एंजाइम ज्यादातर 90% एंजाइम जो एलोसिट्रिक एंजाइम होते हैं वो हिटरोट्रॉपिक एंजाइम होते हैं। तो यहाँ सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट अलग होते हैं और मॉड्यूलेटर बाइंडिंग साइट अलग होते हैं। होमोट्रॉपिक बहुत कम लेस कॉमन होते हैं, सबस्ट्रेट और मॉड्यूलेटर जो है उन दोनों का बाइंडिंग साइट एक ही जगह होते हैं, यानी वेयर सबस्ट्रेट एंड मॉड्यूलेटर बाइंडिंग साइट आर सेम। सो हियर्स आल्सो सम क्वेश्चंस ऑन द रेगुलेशन ऑफ ग्लाइकोलिसिस। तो इसके लिए भी मैं आप लोगों को थोड़ा 30 सेकंड्स देता हूं। Anybody? Hello. B. Second. Second B. D. हाँ, B B.
B. Okay, we will discuss. The pathway requires which of the following as allocetric regulatory enzyme? तो यहाँ कहते हैं कि कौन सी पाथवे में एलोसिट्रिक रेगुलेटरी एंजाइम जो है वो काम कर रहे हैं। पहला ग्लूकोकाइनेस, ये तो रेगुलेटरी नहीं है। तो आगे तो आप लोगों को एग्जाम में टाइम बचाने का मैं थोड़ा सा ट्रेंड सिग्नल सिखाता हूँ यहाँ पे, कि जब पहला स्टेटमेंट आपका ये गलत है, आपको इन दोनों को देखने की जरूरत ही नहीं है। तो दूसरा हेक्सोकाइनेस करेक्ट है, फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेस ये भी करेक्ट है, पाइरेवेट काइनेस ये भी करेक्ट है। तो जब स्टेटमेंट यहाँ पे सही है तो आगे देखने की जरूरत ही नहीं है। तो इसका आंसर है बी। अब नंबर सेकंड क्वेश्चन, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट इनहिबिट विच ऑफ द फॉलोइंग एंजाइम। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो है वो कौन सी एंजाइम्स को रोकते हैं? ग्लूकोकाइनेस को नहीं, हेक्सोकाइनेस करेक्ट, इनोलेस गलत, फ्रक्टोज 1,6 फॉस्फेट। तो जब स्टेटमेंट आपका निकल रहे हैं तो आप आगे क्वेश्चंस की तरफ, तो यहाँ पे बी इज द करेक्ट आंसर। नाउ द थर्ड क्वेश्चन, सॉरी, फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज इज कैरेक्टराइज्ड बाय विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट। यहाँ पे क्वेश्चंस हैं फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज की क्या क्या खसूसियात हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्या इसकी एट्रीब्यूट्स है? इट इज द मेजर रेगुलेटरी एंजाइम इन ग्लाइकोलाइसिस, इट इज करेक्ट। तो ये कह रहे हैं ये ग्लाइकोलाइसिस का एक अहम रेगुलेटरी एंजाइम है, सो दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट। एटीपी इज द सबस्टेट ऑफ द एंजाइम, ये कह रहे हैं कि एटीपी जो है वो इस एंजाइम का सबस्टेट है, ट्रू और फॉल्स? तो एटीपी इस एंजाइम का सबस्टेट है, क्योंकि आपने नहीं देखा स्टेप नंबर थर्ड में एक एटीपी का यूटिलाइज हो रहा था, तो एटीपी इसका सबस्टेट है, दिस आल्सो करेक्ट। एटीपी इज अ नेगेटिव मॉड्यूलेटर ऑफ द एंजाइम, ये कह रहे हैं एटीपी इस एंजाइम का नेगेटिव मॉड्यूलेटर है, तो ATP इसका नेगेटिव मॉड्यूलेटर है, करेक्ट। साइट्रेट इज द पॉजिटिव मॉड्यूलेटर ऑफ द एंजाइम, ये कह रहे हैं साइट्रेट इसका पॉजिटिव मॉड्यूलेटर है, तो ये गलत। तो आप यहाँ पे इनोलॉजी कैसे ना, P इट इज द मेजर रेगुलेटरी एंजाइम, तो P वाला पोर्शन तो सही है। ATP इज द सबस्टेट ऑफ द एंजाइम, तो ATP सबस्टेट है इस एंजाइम का, तो P के बाद क्या आएंगे, हाँ Q। ATP is the negative modulator of the enzyme. So the correct answer is once again network issue from resource person side, he will join within 1 to 2 minutes.
मोरे सर ते नेटवर्क इश्यू झालेला आहे त्यांच्या साईडने. बरोबर बरोबर एका दोन मिनिट. हा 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 ओके. When we're talking about this, the glycolysis, then you will find the glycolysis that always start with the glucose, right? But we are not talking about the other sugars. That is what the allolactose, lactobiose, xylulose, ribulose, these all the sugars are there. But why nature selects only the glucose as a precursor molecule, right? Now, when we're talking about the photosynthesis, then you will find in photosynthesis, there is a synthesis of carbohydrate as in the form of glucose. That's why the reducing sugar is there. When this mechanism is evolved, that means the earlier respiration that always takes place by the virtue of the whatever sugar available inside in the primordial soup. So, Morris, sir, may I be able to share this? Obviously, Yeah. So we are working for 2G networks. So this is a great problem in Kashmir, sir. Yeah. No problem. Yeah. Go ahead. Okay, sir. Okay, we are reaching here. So in glycolytic pathway, Stalco-A acts as allosteric inhibitor of pyruvate kinase. Enolase activity is inhibited by fluoride. Citrate acts as an allosteric inhibitor of phosphofructokinase, hexokinase, required divalent metal ions such as magnesium. So I will give 20 seconds for the participant to answer these questions. B. Students also can comment their answers. Okay. Stalco-A acts as allosteric inhibitor of pyruvate kinase. This is the correct. Enolase activity is inhibited by fluoride. It's also correct. So where P is correct, Q is correct. Citrate acts as allosteric inhibitor of phosphofructokinase. Hexokinase requires divalent metal ion magnesium. So the answer is P, Q, R, S. Right? So the following are the statement about pyruvate kinase. So this question comes in CSR NET 2015. So I will give 15 seconds for the students to answer this question. Anybody? Okay, the following are the statement about pyruvate kinase. Yahan pe kuch statement diye hain kiske bare mein, pyruvate kinase ke bare mein. ATP is an allosteric inhibitor of pyruvate kinase. To jab humne regulation padhe, us waqt humne padha ATP jo hai teenon enzyme ka inhibitor hai. This is correct. So jahan pe A dekha, A correct hai. Fructose 1,6-bisphosphate is an activator of pyruvate kinase. कह रहे हैं fructose 1,6-bisphosphate जो है वो activator है pyruvate kinase का. तो statement B यहाँ पे है B correct.
ADP is an allocetric inhibitor of pyruvate kinase. तो यहाँ पे आ रहे हैं ADP जो है वो allocetric inhibitor है pyruvate kinase का. The statement is wrong. Alanine is an allocetric modulator of pyruvate kinase D. तो आंसर क्या आएगी? A, B, D. Now the fate of glucose carbon in the formation of pyruvate. तो यहां से भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं ग्लूकोज कार्बन की फेट. Aldolase catalyzes irreversible aldol condensation. Fructose 1,6 bisphosphate is cleaved to yield triose phosphate. तो ये हमने पढ़े. यहाँ पे देखिए आप. अब यहाँ पे एक अहम क्वेश्चन से जहां बहुत CSR में न्यूमेरिकल टाइप्स के क्वेश्चंस बनते हैं कि अगर आप ग्लूकोज की कार्बन नंबर 1 यहाँ आप सबसे पहले देखिए ग्लूकोज की कार्बन नंबर 3 और कार्बन नंबर 4 से ग्लिसरलडिहाइड के कौन से कार्बन डिराइव होते हैं यानी कौन से कार्बन बनते हैं. ग्लूकोज की कार्बन नंबर 3 और कार्बन नंबर 4 से ग्लिसरलडिहाइड के कार्बन नंबर 1 डिराइव होते हैं. ग्लूकोज की कार्बन नंबर 2 और कार्बन नंबर 5 से ग्लिसरलडिहाइड की कार्बन नंबर 2 डिराइव होते हैं. ग्लूकोज की कार्बन नंबर 1 और कार्बन नंबर 6 से ग्लिसरलडिहाइड की कार्बन नंबर 3 डिराइव होते हैं. तो अगर आप ये समझ पाए हैं तो शायद मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ यहाँ पे. अगर हम ग्लूकोज की कार्बन नंबर 4 को एक रेडियो एक्टिव कार्बन 14 से लेबल करेंगे तो आप मुझे बताइए या फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट का कौन सा कार्बन जो है वो रेडियो एक्टिव लेबल्ड होंगे. सो आई विल गिव 15 सेकंड्स टू आंसर द क्वेश्चंस. सो पार्टिसिपेंट अगर ग्लूकोज की कार्बन नंबर 4 को रेडियो एक्टिव कार्बन 14 से लेबल करेंगे तो फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट का कौन सा कार्बन जो है वो रेडियो एक्टिव लेबल होंगे. क्योंकि इस बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं. यानी ग्लूकोज 6 कार्बन कंपाउंड्स हैं और ग्लिसरलडिहाइड 3 फॉस्फेट से लेके फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट तक 3 कार्बन कंपाउंड्स हैं. तो यहां पे मैंने बताया ग्लूकोज की जो कार्बन नंबर 3 से डिराइव होगा वो ग्लिसरलडिहाइड 3 फॉस्फेट का कार्बन नंबर 1 बनेंगे. ग्लूकोज का जो कार्बन नंबर 4 है वो ग्लिसरलडिहाइड की कार्बन नंबर 1 बनेंगे. ग्लूकोज का जो कार्बन नंबर 2 होगा वो ग्लिसरलडिहाइड का भी कार्बन नंबर 2 होगा. ग्लूकोज का जो कार्बन नंबर 5 से ग्लिसरलडिहाइड का भी कार्बन नंबर 2 डिराइव हो चुका और ग्लूकोज की कार्बन नंबर 1 और कार्बन नंबर 6 ग्लिसरलडिहाइड का 3 यानी कार्बन नंबर 3 डिराइव. तो इसी एनालॉजी को अप्लाई करते हुए आप लोग आंसर दीजिए कि फॉस्फोइनॉल पाइरूवेट का कौन सा कार्बन जो है रेडियो एक्टिव लेबल्ड होंगे. सो इस बेसिस पे क्वेश्चंस भी हैं शायद. तो ये तो ओवरऑल एक समराइजेशन है ग्लाइकोलिसिस का. सबसे पहले ग्लूकोज यानी जहां पे 2 ATP की इन्वेस्टमेंट होती है और 2 NADH जनरेट होते हैं. 2 नेट गेन 2 ATP होते हैं, 2 NADH होते हैं. 2 NADH जो है 5 ATP के बराबर होते हैं. फिर पाइरूवेट, पाइरूवेट से 2 कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होते हैं. 2 कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होने के बाद वहां से भी 2 NADH, ये 2 NADH से भी 5 ATP बनते हैं. फिर इसके बाद जो है यानी कहाँ पे इंटर होते हैं ये एसिटाइल को एक क्रब साइकिल में. क्रब साइकिल से 4 कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होते हैं, टोटल 6 NADH और 6 NADH से 15 ATP बनते हैं, 2 FADH2 और 3 ATP. अब यहाँ पे जब सक्सेनाइड से सक्सेनाइल कोए बनते हैं उस वक्त एक ATP या GTP एक स्टेप पे बनते हैं. तो प्लांट के केसेस में सिर्फ ATP मगर एनिमल के केसेस में ATP के बदले वहां पे GTP बनते हैं. फिर इसके बाद ये सब कहाँ पे इंटर होते हैं, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन में, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में. जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में ऑपरेट होते हैं नंबर ऑफ प्रोटॉन्स की पंपिंग होते हैं. जब नंबर ऑफ प्रोटॉन्स का पंपिंग होते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल ग्रेडियंट बढ़ते हैं. जब इलेक्ट्रोकेमिकल पोटेंशियल ग्रेडियंट बढ़ते हैं प्रोटॉन मोटिव फोर्स बनते हैं. जब प्रोटॉन मोटिव फोर्स बनते हैं तो ATP सिंथेसिस होते हैं और नंबर ऑफ ऑक्सीजन जो है कन्वर्ट होते हैं नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स में. सो दिस द ओवरऑल समराइजेशन ऑफ द कंप्लीट एरोबिक रेस्पिरेशन. अब यहाँ पे और एक केस है, मैं RBC की केसेस ले रहा हूँ. यहाँ पे देखो RBC के बारे में यानी ग्लाइकोलिसिस इन RBC. तो RBC में एक तो न्यूक्लियस नहीं है, दूसरा माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं. तो RBC किस पे जिंदा है? RBC सिर्फ इसी ग्लाइकोलिसिस के बलबूते पे जिंदा है.
तो ग्लाइकोलिसिस यानी आरबीसी में ना तो टीसीए साइकिल होगा ना एरोबिक रेस्पिरेशन होगा, सिर्फ ग्लाइकोलिसिस से जो दो एनर्जी जनरेट होते हैं इसी दो एनर्जी के बलबूते पे आरबीसी जिंदा है। तो आरबीसी में प्रोसेस बिल्कुल सेम है जो बाकी ग्लाइकोलिसिस मैंने बता हमने बताए सेम है, लास्ट में थोड़ी सी एक स्टेज बस एड करनी। ग्लूकोज से लेके ग्लिसराइड फॉस्फेट तक जो है एनर्जी कंजप्शन होते हैं जो सेम ग्लाइकोलिसिस का प्रोसेस यहाँ पे भी ऑपरेट होते हैं, मगर यहाँ एक स्टेप थोड़ा एक्स्ट्रा होते हैं। 1,3 बिस फॉस्फो ग्लिसराइड से एक इंटरमीडिएट स्टेप बनते हैं 2,3 बिस फॉस्फो ग्लिसराइड। अब जो दो NADH यानी जब ऑक्सीडेशन हुआ था ग्लिसराइड फॉस्फेट से 1,3 बिस फॉस्फो ग्लिसराइड में, उस वक्त ये दो NADH बना था, ये दो NADH जो है उसको रिड्यूस करते हैं कौन, लैक्टेट। तो NADH का रिडक्शन होते हैं लैक्टेट में, तो यहाँ पे NADH यूटिलाइज होते हैं सिर्फ यानी RBCs में दो ATP ही बनते हैं। तो यहाँ पे भी एक क्वेश्चन है, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग कार्बन एटम ऑफ पाइरूवेट वुड बी लेबल्ड ड्यूरिंग ग्लाइकोलिसिस ग्लूकोज हैविंग कार्बन 14 एट कार्बन नंबर 1। यहाँ क्वेश्चन कह रहे हैं पाइरूवेट का कौन सा कार्बन जो है वो रेडियो एक्टिव लेबल होंगे अगर हम ग्लूकोज की कार्बन नंबर 1 को कार्बन नंबर 4 यानी C14 से लेबल किया। तो क्या पाइरूवेट का कार्बोक्सिलेट कार्बन, कार्बोनाइल कार्बन, मिथाइल कार्बन, कौन से कार्बन? तो इसके लिए मैं 15 सेकंड्स और देता हूं, बस ये लास्ट दो क्वेश्चन से उसके बाद हमारे सेशन ही खत्म हो जाएगा। ओके एनीबॉडी, फर्स्ट का ए, फर्स्ट का ए, सेकंड का अच्छा ठीक है, आपने फर्स्ट का एक कहा, थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिए, मैं चाहता हूं कि आपने इस टॉपिक को कितना समझा है। कैन यू एक्सप्लेन? या ग्लूकोज के C1 पे C14 होगा तो से टू तो पाइरूवेट में 3 ही कार्बन होंगे, 3 ग्लूकोज 6 कार्बन का है और पाइरूवेट 3 कार्बन का है। ठीक है, इसके लिए मैं डायग्राम भी दिखाता हूँ आपको, ये डायग्राम देखिए आप, ये वाला, हाँ ये है कार्बोक्सिलेट कार्बन, ये है कार्बोनाइल कार्बन, ये है मिथाइल कार्बन। तो क्वेश्चन क्या था, ग्लूकोज की कार्बन नंबर फर्स्ट को जब रेडियो एक्टिव कार्बन 14 से लेबल करेंगे पाइरूवेट का कौन सा कार्बन जो है रेडियो एक्टिव लेबल होंगे, कार्बोक्सिलेट कार्बन, कार्बोनाइल कार्बन एंड मिथाइल कार्बन। तो आपने आंसर क्या दी थी, कार्बोनिल कार्बन। ओके राइट, तो आपका आंसर गलत है, क्यों? क्योंकि कार्बोनाइल कार्बन डिराइव कहां से करते हैं, ग्लूकोज की कार्बन नंबर 2 और 5 से। तो कौन सी कार्बन रेडियो एक्टिव लेवल होना चाहिए, मिथाइल कार्बन, करेक्ट है कि नहीं? यस सर। हाँ, तो यहाँ पे होना चाहिए कार्बोनाइल कार्बन नहीं बल्कि मिथाइल कार्बन जो है रेडियो एक्टिव लेवल होने चाहिए। सी ओके नंबर सेकंड क्वेश्चन, इफ 32 फॉस्फेरस लेबल एट इनऑर्गेनिक फॉस्फेट वर इनकॉर्पोरेटेड इन आरबीसी अंडरगोइंग ग्लाइकोलिसिस देन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग ग्लाइकोलिटिक इंटरमीडिएट वुड बी लेबल। यहां कह रहे हैं जो आरबीसी ग्लाइकोलिसिस में जा रहे हैं अगर उस आरबीसी को हम फॉस्फेरस 32 से लेबल करेंगे तो कौन सी ग्लाइकोलिटिक पाथवे जो है वो रेडियो एक्टिव लेबलेड होंगे।
बी ओके बी इज द करेक्ट आंसर, क्योंकि इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो स्टेप नंबर सिक्स में जब ग्लिसरल डिहाइड थ्री फॉस्फेट से क्या बनते हैं, 1,3-20 फॉस्फोग्लिसरेट, 1,3-20 फॉस्फोग्लिसरेट, ये वन जो है कार्बन नंबर वन पर अटैच की थी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट से, तो यहाँ पे 1,3-20 फॉस्फोग्लिसरेट आंसर इज दी बी इज द करेक्ट आंसर। राइट, लास्ट क्वेश्चन, What is the effect of sudden increase in the level of ATP and citrate on erythrocyte undergoing? यहाँ पे क्वेश्चन बता रहे हैं, यानी जब ATP और citrate की कंसंट्रेशन को हम अचानक इंक्रीज करेंगे कौन सी सेल में, RBCs में जो ग्लाइकोलिसिस में जा रहे हैं उनमें, हम उन सेल्स में ATP और citrate की कंसंट्रेशन को अचानक बढ़ाएंगे तो ग्लाइकोलिसिस पे क्या होगा? It inhibit glycolysis, it stimulate glycolysis. The rate of glycolysis remain unaltered. The rate of glycolysis is increasing gradually. ये CSR NED में आते 2017 दिसंबर में। तो right, it inhibits glycolysis. Okay. Thank you, sir. Thank you very much, Abdul Hadi, for excellent presentation. Okay, sir. Regulation of glycolysis. Abdul Hadi covered all aspects of glycolysis and its regulation, and he covered all concept with the question pattern also. Now I request Professor Dr. Prashant Gawande sir for his expert views on this particular topic. Okay. I am glad to see you, Abdul Hadi, long back. Thank you so much, sir. Nice to meet you, sir. Glad to meet you. Zoom meeting. Yeah. Abdul Hadi, he is our teacher student in our department, and he cover all the process of glycolysis. Only you have to cover the glycolysis from the view of evolution, right? Because when we're talking about the glycolysis, that always concerned with the hexose sugar. The rest of the sugars are remaining unquestioned because the ribulose, hylulose, pseudohexulose is all the sugar that is what the pentose phosphate pathway is there. And he covered all the process of the hexose sugar that get it converted into pyruvate. One most important thing in during the glycolysis is always there is a conservative mechanism that initiated inside the cell. Because of the each and every step is regulated. One most important thing is what the role of hexokinase, aldol condensation is there, and ultimately the formation of pyruvate. Up to the formation of pyruvate, this we cover under the process of glycolysis. And another thing is what the acetyl COA, sulfonyl COA, nalalin COA, these all palmitoyl COA, these all the COAs that play very important role. And the regulatory mechanism of glycolysis. This is what the way he presented a well manner, and along with the questions, I am very much thankful to you, Abdul. Thank you so much, sir. Most welcome, sir. Yeah. Now I hand over today's meeting to. KC Moore, sir. Now I request our HOD sir for his comments. Good morning to one and all. Morning, Abdul. Good morning. Good morning, sir. Thank sir. I'm fine, sir. Glad to meet you, sir. Yes. You are a big copy, sir. 1 minute, sir. 1 minute. Abdul Hadi, please remove your screen. You are doing any job, Abdul Hadi? You are doing any job? Abdul Hadi, please unmute your mic. Yes. Okay, sir. I'm doing my PhD, sir. Okay. Where? In which university? Sir, University of Kashmir, sir. Okay. That means you are fine now.
Yes, sir. You remember the department? Yes, sir. I'm remaining the department. Okay. So we are planning to come to Kashmir sometime in future after Corona. Sir, definitely, sir. Yes. It's my pleasure, sir. Yes. You have delivered very nice lecture on glycolysis. It's a very important topic in physiology, useful for the postgraduate students and so also for all type of competitive examinations. The manner you have delivered the topic, that means when you were student, it was properly taught to you. And you are the well-prepared teacher now, no more student, but we always remain the student. So enjoy the life and do your PhD with more credits, and hope all the friends in Kashmir, because we have so many students from the Kashmir, so all are yes. happy. Yes, sir. Convey our message to all our friends that you are remembered here, and definitely, sir. You will be always connected with department. Okay. So, okay, sir. Students, you have observed the alumni of our department. So, try to become such a teacher who can solve the problems of the students in a very simple manner. His presentation was very nice, language was very good, and the manner in which he handled the class, though we are far away from each other, he handled the class very nicely. It was just an enjoying session for all the students, and participation of the students was very good. So I congratulate you, Abdul, and all the students for this nice start. Hope everybody is enjoying at home. Don't go out of the home. Remain at the home and take care of yourself and your family. Thank you, one and all. Thank you so much, sir. Thank you, sir, for your comments. I, on the behalf of Department of Botany, Santa Gadge Baba, Amravati University, and Organizing Committee, I'm very much thankful to Mr. Abdul Hadi for his excellent presentation on the topic of glycolysis and its regulation. He is looking very happy. Yes. Yeah. So now I request today's coordinator for vote of thanks. Yes, sir. So thank you very much, sir, for such an informative lecture on regulation of glycolysis. And sir, also discuss us about the pattern of question which is asked in NET exam. And I would like to thank the organizing committee, Dr. J. Tidke, sir, Dr. V. N. Nathar, ma'am, Dr. P. A. Gawande, sir, and Shri K. C. Muris, sir. And now, with your permission, sir, I am declaring here that today's lecture is over. Thank you, everyone, for attending today's lecture. Thank you. Thank you all once again. Thank you. Have a good day.